तो आज की इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ फुल पीसी बिल्ड, जिसमें आपको बाहर से कुछ भी खरीदने की जरूरत नहीं है और मात्र मिलने वाला आपको 20,000 में। वो भी क्या क्या? Ryzen 3 का CPU, 8GB की रैम, 10 साल वारंटी के साथ, 256GB की SSD। इतना ही नहीं, साथ में आपको मिलेगा 3 साल वारंटी वाला MSI का 520, जो कि 4K सपोर्टेड, आप देख सकते हो 4K। इस सिस्टम के साथ में आपको मिलने वाला है ये LED Zebronics कंपनी का 18.5 का मॉनिटर बिल्कुल फ्री मिलने वाला है। साथ में आपको कीबोर्ड, माउस और जो हमारे 5 गिफ्ट है वो बिल्कुल मिलने वाले हैं इसके साथ में। मात्र 20,000 रुपए में